हाय फ्रेंड्स, हम आपके बीच फिर से आ गए एक नए समस्या का समाधान लेके। आज की समस्या ये है कि अगर आपके लैपटॉप में आवाज़ साफ ना आए या फटी फटी आवाज़ आए तो आप उसके लिए आपको स्पीकर चेंज करना पड़ेगा। अगर ये ड्राइवर की प्रॉब्लम नहीं हो सकती, क्योंकि अगर ड्राइवर की प्रॉब्लम होती है तो आवाज़ एकदम नहीं आएगी, और अगर हार्डवेयर की प्रॉब्लम है तो भी आवाज़ एकदम नहीं आएगी। तो हमारे पास एक लैपटॉप आया हुआ है जो HP पवेलियन जी सीरीज़ का है, जिसे हम G4 भी कहते हैं। तो उसमें भी सेम यही प्रॉब्लम है। आइए हम आपको दिखाते हैं कि हम उसका स्पीकर कैसे चेंज करेंगे। हम सारे इस ग्रुप को सावधानी के साथ 1 बाय 1 खोल लेते हैं। अब उसके बाद हम उसमें लगे हुए सारे जो हमारे कंपोनेंट्स हैं उसको 1 बाय 1 रिमूव करेंगे। जैसे वाईफाई कार्ड है, हार्ड डिस्क है, यही दो कंपोनेंट हमारे बेस से कनेक्ट होते हैं, तो हम इन्हें रिमूव करेंगे और CD राइडर भी इससे रिमूव कर देंगे। फिर उसके बाद हम सावधानीपूर्वक अपने लैपटॉप को ओपन करेंगे। ये देखिए हमारा ये पुराना वाला स्पीकर है, जो कि इसमें दिक्कत क्या है, ये स्पीकर यूज़ होते होते या किसी प्रकार से ये इसमें जो है, जो इसका स्पीकर नॉर्मल स्पीकर जो होता है, इसका पर्दा जो है पर्दे के बीच में फट जाता है, इससे इसकी आवाज़ जो है फटी फटी आ रही है। अब हम इसके स्टार्ट करने के बाद आपको ईजी है, आपको सिर्फ सॉकेट से उसको रिमूव करना है, वापस सॉकेट से पुराना वाला रिमूव करना है और नए वाले को वापस उसी तरफ बिठा देना है। ओके, फिर उसके बाद आपको सेम जैसे आपने खोला था उसी प्रकार हम इसको टाइट करके सारे इसको को लगा देते हैं। लगाने के बाद वापस हम चेक करेंगे, एकदम आवाज़ हमारी क्लियर व साफ आएगी।
नई समस्या का समाधान लेके। तब तक के लिए आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए और नोटिफिकेशन बिल को ऑन करके रखिए, ताकि हम जब भी एक नया वीडियो डालें तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिले।